नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्रांत। आप सभी का स्वागत करता हूं आपके ही अपने इस YouTube चैनल पे। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि मैंने पहले बता रखा है कि आप सभी के जितने भी टाइपिंग रिलेटेड डॉट्स हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिलेटेड डॉट्स हैं, SSC CHSL 2018 के बारे में आप उन्हें कमेंट में पूछ सकते हो। मैं उनके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो आज जो कि एक कमेंट आया हुआ है फिर से आशिफ अहमद का, तो उनका मैंने कमेंट ले रखा है। सबसे पहला कमेंट है उनका, इनका 3 क्वेरी था। पहला है, पहले कीबोर्ड का आइडिया था हेड क्वार्टर पर था तब, बट अब स्टेट वाइज टाइपिंग होगी तो अब कौन सा कीबोर्ड मिल सकता है। दूसरा नंबर पर इनका क्वेश्चन है, पैसेज लास्ट ईयर 2017 के जैसा ही आएगा या फिर कुछ हार्ड आ सकता है। थर्ड, टाइपिंग प्लस डीवी साथ होगा। थर्ड का तो आंसर एग्जैक्ट है कि टाइपिंग और डीवी साथ नहीं हो रहा है। आपको पता होगा, लिखा हुआ होगा आप सभी का कि स्किल टेस्ट, ठीक है। डीवी के बारे में आपका ना रिजल्ट में बात था और ना इस बार जो नोटिस आया हुआ है उसमें बात है। इसका मतलब साफ है, डीवी अभी नहीं होना है, सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग होगा, ठीक है। ये थर्ड नंबर का जवाब था। अब सेकंड नंबर पे हम बात कर लेते हैं, पैसेज लास्ट ईयर 2017 के जैसा ही आएगा या फिर कुछ हार्ड आ सकता है। ये भी कोई नहीं बता सकता, ठीक है। ये बस एक अनुमानित बस होता है, लेकिन 2017 में टोटल रिकॉर्ड तोड़ दिया है इसी ने। स्पेशल कैरेक्टर जल्दी नहीं आते थे, वो आए थे। किसी किसी सेट में नंबर नहीं आते थे, सॉरी, किसी किसी सेट में नंबर इतने ज़्यादा थे कि 8 से 10 जगह तक ही नंबर थे। लेकिन वो नंबर थे कितना, अगर 8-10 जगह पे होंगे तो वो 2-2 डिजिट के ही नंबर थे, और अगर किन्हीं में 3 डिजिट के होंगे नंबर तो 4-5 जगह मुश्किल से, ठीक है। किसी किसी में तो थे भी नहीं। तो ये तो हो गया पैसेज में बात की हार्ड या ऐसा कुछ। तो मैं यही बात मैं बोलूँगा कि पैसेज आप जब प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि इस बार चांसेस हैं, बहुत सारे लोग बोल भी रहे हैं कि टाइपिंग टेस्ट जो है आपका हार्ड कॉपी से ना करके आपका स्क्रीन पे ही दिखते रहेगा, मतलब सॉफ्टवेयर वाली टाइपिंग पॉसिबल है। बट देखिए जैसे क्या करती है, और अगर स्क्रीन पर वाली होती है तो खैर काफ़ी अच्छी रहेगी आप सभी के लिए, क्योंकि वो इजी ही लगता है। लेकिन मैं अभी से ही मैं बार बार मैं बोलता हूँ कि आपके पास जो एडिटोरियल सेक्शन का जो पेपर आता है, आप एक बार उससे टाइप कीजिए, उससे फोकस एक बढ़ता है, ठीक है। आपका फोकस इतना मजबूत हो जाएगा कि आप एक भी लाइन को स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि एडिटोरियल का जो होता है बहुत ही छोटा छोटा लिखा हुआ रहता है। आप उसको स्टार्टिंग में करेंगे, एक बार दो बार आपको उसमें गलती करने के चांसेस होते हैं, लेकिन धीरे धीरे उससे ऐसा प्रैक्टिस बनता है कि आपका फोकस बहुत ही मजबूत हो जाता है। इसलिए मैं बोलता हूँ हमेशा कि टाइपिंग जब भी करें तो उससे करें, वो सबसे हार्ड है एक तरीके से, ठीक है। तो अभी से ही एक काम करें कि डेली 10 मिनट की टाइपिंग जो आप लोग करते जो हैं टेस्ट के रूप में, वो आप इसे देख करके ज़रूर करें, ठीक है। सॉरी, इसे देख के नहीं, मतलब न्यूज़पेपर में से करें, ठीक है, ठीक। एक और बात, जब भी आप सभी टेस्ट देते हैं तो एक साउंड मैंने डाल रखा है, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। कोशिश करें कि हेडफोन या ईयरफोन लगा करके आप टाइपिंग करें, क्योंकि होता क्या है कि कुछ कुछ लोगों को जब वो आवाज़ सुनते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मतलब हड़बड़ाहट हो जाती है, और वो कहीं ना हड़बड़ाहट झिझक ख़त्म करने के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप उसे डाउनलोड पहले कर लें, ठीक है। उसे करना किस तरीके से, सबसे पहले उसे डाउनलोड करें वीडियो फाइल में या MP3 फाइल में। MP3 फाइल में अगर आपको उसे डाउनलोड करना तो बहुत से सॉफ्टवेयर्स आते हैं, मेरे पास वीडियोडर करके, VIDEODER, आप उसे डाउनलोड करें और उसके बाद ला करके टाइपिंग करें, और नहीं तो फिर यूट्यूब वीडियोस की तरह भी आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब पहले नंबर के सवाल पर चलते हैं। पहले कीबोर्ड का आइडिया था हेड क्वार्टर पर था तब, बट अब स्टेट वाइज टाइपिंग होगी तो अब कौन सा कीबोर्ड मिल सकता है। इसका भी रिप्लाई सिर्फ और सिर्फ एक अनुमान की तरह बताया जा सकता है। लेकिन एक बात मैं बोलूँगा, अभी जो है हर एग्ज़ाम हमारी TCS लेती है। TCS के आप अगर आपने मेन, जैसे कि अगर आप पटना से अगर आप होंगे तो आपको पता होगा कि TCS का एक ही जगह पे ब्रांच है, मेन ब्रांच है, 3 उनका ब्रांच है, ठीक है। जो उनका 3 मेन ब्रांच है एक ही जगह पर है।
ठीक, PNM मॉल के पास में। ये तो मैं पटना की बस में बात कर रहा हूँ, और वहाँ पर कीबोर्ड जो कि हैं अच्छे हैं। ठीक है, आज से लगभग 2 साल पहले जब मेरा SBI का जब एग्ज़ाम था, तो वहाँ पे मेरा सेंटर गया हुआ था। मैंने देखा था कीबोर्ड ठीक थे, अच्छे थे, अच्छे क्वालिटीज़ के थे। अब आप बाकी जगह सेंटर से आप जाएंगे तो आपको जेब्रॉनिक्स, आपको कुछ भी मतलब लोकल टाइप का कीबोर्ड मिलेगा। ठीक है, तो आपको जब SSC ने बोल रखा है कि पैन इंडिया बेसिस पे आपका होगा, इसका मतलब कहीं पे भी आपका सेंटर हो सकता है, लेकिन हम मान के क्या चल सकते हैं कि आपको मेन सेंटर्स पे मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। साथ ही साथ अगर आपको किसी दूसरे सेंटर पे भी अगर आपको मिलेंगे लोकल्स वाले पे भी, तो हर किसी जगह का कीबोर्ड जो होता है लगभग सेम होता है। इसलिए मैं बोलता हूँ हमेशा कि आप प्रोडोट, जेब्रॉनिक्स, इन दोनों से किसी का भी ले लें, 200 के अंदर में ही आ जाती है। ठीक है, कहीं कहीं पर 250 तक भी आ जाती है। ठीक, तो आप इन दोनों में से किसी का भी ले लें और उस पर टाइपिंग की प्रैक्टिस करें। ये दोनों एक ऐसे कीबोर्ड हैं जो मैक्सिमम कीबोर्ड्स के शेप्स आकार के मतलब जैसे ही होते हैं। आप TVS के भी आप नाम सुनते हैं, TVS में थोड़ा सा ऊपर बस है। मैंने फर्स्ट टाइम उस पर किया हुआ था और कीबोर्ड ख़राब नहीं था। लोगों को एक डर एक होता है कि आज मैं अगर इस कीबोर्ड पे कर रहा हूँ तो दूसरे कीबोर्ड पे जाऊँगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ऐसा कुछ नहीं होता है, मुश्किल से 2, 3 या 5 की स्पीड ऊपर नीचे होती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। बिलीव मी, ये सबसे पहले तो आप सभी कीबोर्ड का डर सबसे पहले निकाल लें। कीबोर्ड का डर ऐसा है जो हर किसी के पास है कि मैं अगर आज इस कीबोर्ड पे कर रहा हूँ तो कल उस कीबोर्ड पे करूँगा तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, ऐसा कुछ होता नहीं है ज़्यादा, थोड़ी बहुत फ़र्क पड़ती है, इससे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आपकी स्पीड 40 है, अगर आपकी स्पीड 40 अगर है, तो आप किसी भी कीबोर्ड पे आप टाइपिंग पास कर लेंगे। अपने आप पे बस फेथ रखें। और ये जो कीबोर्ड वाली जो बात है कि कौन सा कीबोर्ड मिलेगा, तो आप भी ऑनलाइन एग्ज़ाम देने जाते हैं। अब CHSL की जब एग्ज़ाम देने आप जाएँ टायर 1 की, तो आप देखिएगा ज़रूर, ध्यान ज़रूर दीजिएगा कि कीबोर्ड किस तरीके का होता है। प्रोडोट या जेब्रॉनिक्स टाइप का ही होता है, किसी में नीचे में एक्स्ट्रा निकला हुआ होता है, किसी में ऊपर में निकला हुआ होता है। तो उस पर ध्यान नहीं देना, आपको कीज़ पे आपको ध्यान देना है। ठीक है, और अगर आप मेन सेंटर पे जाएंगे, क्योंकि टाइपिंग उन्हें मेन सेंटर्स पे ही देना चाहिए, लेकिन कहीं कहीं पे अगर ज़्यादा अगर होगा तो वो दे सकते हैं लोकल्स वगैरह में भी। ठीक है, TCS के मेन सेंटर्स पे उन्हें देना चाहिए। तो ऐसे बाकी तो ये बात की बात है। ठीक है, तो इस तरीके से मे भी पॉसिबल है। तो इन तीनों सवालों का जवाब तो बस ये रहा। आपके और भी कोई सवाल होंगे, आपके जितने भी सारे सवाल हैं आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। कुछ लोग व्हाट्सएप पे मैसेजेस करते हैं, प्लीज़ ऐसा ना करें, बहुत कम लोगों को मैं रिप्लाई कर पाता हूँ। ठीक है, तो अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं तो इससे दूसरे लोगों को भी बेनिफिट होती है। तो आज की बस वीडियो में इतना ही। चलिए चलता हूँ, टाइपिंग करते रहें, क्योंकि 26 को आपको टाइपिंग होनी है। 26 नवंबर को वो डेट नहीं बढ़ेगी, कंफर्म रहें। आज के लिए बस इतना ही, चलता हूँ मैं। थैंक यू, टाटा एंड बाय बाय।